हेलो एवरीवन, वेलकम टू जे.एंड.के जॉब्स कॉर्नर यूट्यूब चैनल। आज इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा यहाँ पर जेकेएसएसबी की तरफ से नोटिफिकेशन आया है टाइपिंग टेस्ट के रिलेटेड। यहाँ पर जूनियर स्किल स्टेनोग्राफर, पर्सनल असिस्टेंट और स्टेनोटाइपिस्ट किसी भी कैडर में अप्लाई किया अगर नोटिफिकेशन नंबर 4, 5, 6 एंड 7 ऑफ 2020, इसके अलावा 1, 2 एंड 3 ऑफ 2021, तो इन सब का होगा टाइपिंग टेस्ट। तो टाइपिंग टेस्ट जो पास करेंगे उनको नेक्स्ट स्टेज के लिए भेजा जाएगा, जिसमें शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा। तो यहाँ पर 11 अक्टूबर से ये स्टार्ट है। इसके अलावा टेस्ट की जो वेन्यू दिया गया है, नाइलेट, ओल्ड एयरपोर्ट रोड, रंगरेथ, बडगाम, वहाँ पर होगा। एडमिट कार्ड आपको डाउनलोड कर लेना है वेबसाइट से। इसके अलावा यहाँ पर आपके पास आइडेंटिटी प्रूफ होना चाहिए, जिसमें आधार कार्ड, वोटर आईडी कार्ड, ड्राइविंग लाइसेंस, पासपोर्ट, पैन कार्ड, रेशन कार्ड, स्टूडेंट आइडेंटिटी कार्ड इशूड बाय कॉम्पिटेंट अथॉरिटी, कोई भी होना चाहिए इसमें से। इसके अलावा यहाँ पर बताया गया है जो एक्यूरेसी है वो 90% होनी चाहिए और टाइपिंग स्पीड जो है वो 35 वर्ड पर मिनट होनी चाहिए नेक्स्ट स्टेज के लिए, ठीक है। फिर जो क्वालिफाई करेंगे उनको नेक्स्ट स्टेज में भेजा जाएगा, जिसमें शॉर्ट हैंड टेस्ट होगा। इसके अलावा आपको डॉक्यूमेंट्स ओरिजिनल साथ लेकर जाने हैं और एक फ़ोटो कापी उनकी, और साथ में 2 फोटोग्राफ्स। तो ये इंपॉर्टेंट पॉइंट है, ये आप यहाँ पर देख सकते हो। इसके अलावा यहाँ पर आपको अपना नाम सर्च कर लेना है अगर आपने अप्लाई किया हुआ है। यहाँ पर बैच नंबर, रिपोर्टिंग टाइम, टेस्ट डेट, ये सब देख सकते हो आप। कोई भी क्वेश्चन हो कमेंट करें, चैनल पर नए सब्सक्राइब कर लें, हर एक अपडेट आपको यहाँ पर टाइम पर मिल जाएगा।